सबको जय मसीह की। प्रभु आपको आशीष दे और इस सुंदर समय के लिए भी परमेश्वर का धन्यवाद हो और इस वीडियो के लिए भी परमेश्वर का धन्यवाद हो। उसने ही इस वीडियो को क्रिएट करने के लिए जो है हमारी सहायता मदद की और पवित्र आत्मा की अगुवाई के कारण ये संदेश मैं आपको देना चाहती हूँ, क्योंकि आपने जिस तरह आप इस टाइटल को देखकर इस वीडियो में आए हैं तो आपको परमेश्वर इस वीडियो से बहुत ही आशीष देगा। क्योंकि इस वीडियो का टाइटल है कि आपके आंसू जो हैं वो आपकी कमजोरी नहीं बल्कि आपकी ताकत बनेंगे। परमेश्वर के राज्य में परमेश्वर आपको लाने के लिए बहुत बार आपको दुख में, तकलीफ में अकेला छोड़ा है। आपको लोगों ने नहीं समझा होगा, ऐसा मैं महसूस करती हूँ। आपने हमेशा स्वयं को अकेला पाया। आपकी भलाइयों का प्रतिफल आपको नहीं मिला। ये सब का कारण कोई मनुष्य नहीं है, लेकिन कुछ खास लोग हैं जो सिर्फ परमेश्वर की महिमा, आराधना करना और उसके राज्य के लिए इस्तेमाल होने के लिए परमेश्वर ने कई बार ऐसी बातों में गुजरने के लिए अपने लोगों को रखा। प्रियो, आप इस वीडियो में मुझे पूर्ण विश्वास है एक उत्साह, एक आनंद को पाएंगे और अपने आप को नया और सामर्थ्य से भरा हुआ महसूस अभी से आप कर रहे हैं, क्योंकि आपके जो आंसू बह रहे थे वो सारे आंसुओं का प्रतिफल अब आपको आनंद में मिलने वाला है। क्योंकि परमेश्वर अपने खास बच्चों को इसलिए दुख और आंसू भरी तराइयों में होकर जाने देता है क्योंकि वो अधिक प्रेम करता है। आपने महसूस किया आपके आस पड़ोस, आपके परिवार में आप ही क्यों ऐसे हैं जिसको लोग पसंद नहीं करते। कई बार आपको ऐसा महसूस हुआ और सच में ऐसा हुआ, लोग मुंह फेर लेते हैं। लेकिन क्या आपको इन सारी बातों के बीच में आशीष को आपने नहीं महसूस किया कि आखिर ऐसा क्यों है, लोग मुझसे ही ऐसा व्यवहार क्यों करते हैं? क्योंकि मैं सबके साथ भलाई करना चाहता और प्रेम करना चाहता हूँ, लेकिन बदले में मुझे सिर्फ तन्हाई, दुख, आंसू और इसके सिवाय कुछ नहीं मिलता। प्रियो, मैं अपने जीवन से सिखाना चाहती हूँ। जब कभी मैं अकेली होती और मैं भलाई करने की बजाय जब भी मैं भलाई करती और उसके प्रतिफल के बदले उल्टा मुझे और दुख मिलता। एक बार मैं क्या हुई, मुझे मेरे सामने ऐसी परिस्थिति आई जिससे मैं बहुत टूट चुकी और उसके बाद मैं अकेले में बैठ करके मैं जब सीढ़ी पर बैठी तो मैं रोने लगी। रोते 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 मुझे एहसास हुआ कि परमेश्वर के वचन से जो भी बातें सीखी और आज तक के जो जीवन का अनुभव परमेश्वर ने मुझे दिया, उसी बातों को लेकर के परमेश्वर ने मेरे मन में बात करना शुरू किया। जहाँ पर मैं फूट फूट करके रो रही थी मन में ही, वहीं पर परमेश्वर के शब्दों से परमेश्वर ने मुझसे बोला, देख, जिन रास्तों से, जिन गलियों से मैं तुझे ले चल रहा हूँ, तुझको नहीं मालूम कि मैं तुझसे कितना प्रेम करता हूँ। मैं इसीलिए इन गलियों से तुझे निकाल रहा हूँ। तुझे दर्द का एहसास तो हो रहा है, लेकिन ये दर्द को तू एहसास कर, ये तेरे दुख के लिए नहीं बल्कि तुझे आशीष देने के लिए है। रो मत, तू चुप हो जा। देख, मैं तुझसे बहुत प्रेम करता हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि तू भी उन दुर्जनों के समान व्यवहार करे और नाश हो जाए। मैं तुझे प्रेम करता हूँ, इसीलिए इन रास्तों से मैं तुझे ले चल रहा हूँ और मैं तुझसे
बचाऊंगा। ऐसे शब्दों को जब मैं रोते हुए सुनी, और मैं सच में प्रियो कहती हूँ, मैं रो रही थी लेकिन मैं एकदम शांत हो गई, चुप हो गई, खुश हो गई। मैं इतनी खुश हो गई ये शब्दों को जब परमेश्वर ने मुझसे बात किया। मैं उस समय बाइबल नहीं पढ़ रही थी, मैं सिर्फ बैठी रो ही रही थी कि स्वयं परमेश्वर हमारे ही मुँह से, हमारे ही शब्दों के द्वारा वो हमें क्या कर रहा था, उत्साहित कर रहा था, हमसे बात कर रहा था। और ये शब्दों को सुन करके मैं बहुत आनंदित थी। मैंने आंसुओं को पोंछा और मैं अपना काम पर फिर से लग गई। और पूरे दिन वो जो आंसू थे हमारे, दुख नहीं, वो क्या हुए, हमारे लिए एक ताकत बन गए। प्रियो, कई बार आप ऐसी अवस्था से गुजरे होंगे, आपको लगा होगा कि मैं जो रो रहा हूँ, कोई नहीं मेरी आंसू को देख रहा है, दिलासा नहीं दे रहा है। लेकिन आप, जिस तरह मैंने अपने आप की गवाही बताई, इसी तरह आपके जीवन में भी घटित हुआ होगा, ये मैं पूर्ण विश्वास करती हूँ। इसीलिए आप इस वीडियो पर आए हैं और इस वीडियो को देखने के लिए आए हैं। परमेश्वर ने आपको प्रेरित किया है। सो प्रभु आपको बहुत बहुत आशीष दे। उसने भी अपने लोगों को इस्तेमाल किया है, क्योंकि परमेश्वर के वचन में लिखा है, कुछ पात्र अनादर के लिए और कुछ पात्र परमेश्वर क्या करता, आदर के लिए बनाता है। अगर आपको दुख मिला, तकलीफ़ मिला, आंसू मिला, तो आप समझ लो कि आप उसके लिए तैयार हो रहे हैं। और जो भी वस्तु उसके लिए तैयार होती है वो अनादर के लिए नहीं होती है, वो सिर्फ आदर पाने के लिए तैयार होती है। लेकिन कुछ परेशानियों के बीच में उसको गुजरना होता है, ताकि वो परख सके कि ये सच में ये पात्र जो मैं खुद के लिए तैयार कर रहा हूँ, का ये सारी चीज़ों को मेरे लिए रख पाएगा। सुप्रियो, आपके आंसुओं को परमेश्वर ने कमजोरी नहीं बनने दिया, बल्कि आपकी ताकत बन करके, वो आंसू आपकी कमजोरी नहीं, ताकत है। इसलिए प्रियो, आप उन हर एक व्यक्ति को क्षमा करें जिन्होंने कभी आपके साथ बुरा व्यवहार किया। मैं भी नहीं चाहती थी कि मैं अपने दुख देने वालों को क्षमा करूं, क्योंकि मैं हमेशा ये सोचती, परमेश्वर मैं इनके प्रति अच्छा सोचती हूँ, अच्छा व्यवहार करती हूँ, और आप हमारे हृदय को जानते हैं कि मैं कैसी हूँ करके परमेश्वर के सामने ही हर एक बात को लेकर बैठती थी। और मैं उत्तर भी पा लेती, क्योंकि मैं जैसे ही थोड़ा रोती, उसके विपरीत मुझे परमेश्वर आनंद के गीत से भर देता और मैं बहुत ही उसके साथ उत्साहित होती। और जो भी मेरा अकेलापन था वो परमेश्वर के साथ अब आनंदमय समय के साथ गुजरने लगा। मुझे अकेलापन नहीं लगा और नहीं मैंने किसी की ओर निहारा, क्योंकि अब हमारा सृष्टिकर्ता परमेश्वर हमारे साथ था। उसके सिवाय और हमें क्या चाहिए। मनुष्य की खुशी थोड़ी खुशी देती है, क्षणिक आनंद होता है और वो हमें विनाश की तरफ ले जाता है। लेकिन जो परमेश्वर आपको खुशी देता है वो आपसे कोई छीन भी नहीं सकता, और वो हर एक चीज़ से, हर एक बात से बड़ी होती है। वो छोटी मोटी बात नहीं होती है जो अपने परमेश्वर जिन लोगों को भी चुनता है, परमेश्वर उनके हृदय में अपने अथाह प्रेम को और अपने अथाह सामर्थ्य को उंडेल ही देता है। तो जो भी आपका अकेलापन अभी तक आपने झेला, अपने दुख और आंसू और तकलीफ़ में होकर के आप गए, तो परमेश्वर आपको कहना चाहता है कि अब से आपका दुख, आपका रोना, आपकी तकलीफ़, आपका अकेलापन, आपकी तन्हाई परमेश्वर ने देखी है, और वो आपको एक सबल व्यक्ति बना चुका है, अपने लिए आपको तैयार कर चुका है। अपनी वस्तुओं को डालने के लिए आपके मन में उसने काम जो किया था उसको उसने पूरा किया है। इसलिए विश्वास के साथ आप उसको हाथ फैला करके उसकी आराधना हाथों को उठा करके कर सकते हैं और कह सकते हैं, प्रभु धन्यवाद, मैं तैयार हूँ तेरे लिए, तू जो भी करना चाहता है मेरे जीवन के द्वारा कर। मैं पूरा समर्पण करता हूँ या करती हूँ। परमेश्वर तू मुझे इस्तेमाल कर, क्योंकि अब तक जो मैंने जीवन जिया था वो लोगों को खुश करने के लिए और लोगों को आगे बढ़ाने के लिए, या फिर अपना
कर्तव्य निभाया था। परमेश्वर, अब से मैं चाहता हूँ कि मैं तेरे लिए जीऊँ, जिससे कि तू मेरे जीवन में अपनी भली इच्छा को पूरा कर सके। प्रियो, ऐसे आप जब बोलोगे, आपको सच में मैं कहती हूँ, आपको उसी समय बहुत अच्छा लगेगा, आपको ताकत मिलेगी, आप अंदर से मजबूत बनेंगे और आपको दुख और तकलीफ़, आंसू कोई नहीं तोड़ सकता, क्योंकि परमेश्वर का आत्मा आप में निवास करता है। वो हर पल पवित्र आत्मा आपकी सहायता करेगा। आपको कहाँ पर किस बात की क्या घटी कमी या ज़रूरत है, वो उस बातों को आपके सामने लाएगा, प्रकट करेगा और आप आसानी से उन सारी बातों से निकल पाओगे। परमेश्वर आपको बहुत बहुत आशीष दे और मैं आपको भी धन्यवाद करती हूँ, क्योंकि आप अभी तक हमारे साथ बने हुए हैं। सो परमेश्वर आपको, आपके प्रियों को आशीष दे, बचाए और अपने आगमन के लिए मेरी हृदय से प्रार्थना है, तैयार करें, क्योंकि जो स्वर्ग का है वो स्वर्ग की बातों पर ही मन लगाएगा। आप संसार के नहीं हो, इसलिए संसार के लोग भी आपसे नफ़रत करते हैं, लेकिन उनकी नफ़रत आपके लिए आशीष बन जाएगी। आपको परमेश्वर अनंत राज्य में ले जाएगा और आपका उद्धार करेगा। आपके साथ साथ आपके प्रियों को भी छुड़ाएगा। किसी भी प्रकार से जो भी तकलीफ़ है, सारी तकलीफ़ों से परमेश्वर आपको निकालेगा, आपके परिवार को निकालेगा, आपके बच्चों को निकालेगा, आपको प्रियों को आपके बचाएगा और आप एक आशीष का कारण और एक स्रोत बन जाओगे इस पृथ्वी पर भी और आने वाले राज्य में, मतलब स्वर्ग में भी। परमेश्वर ने सिर्फ आपको यही दुख देने के लिए ही, सिर्फ झेलने के लिए ही नहीं चुना था, बल्कि आपको यहाँ पर भी अपनी सेवा करने के लिए, अपनी महिमा करने के लिए और आने वाले स्वर्ग राज्य में आपको ले जाने के लिए भी चुना है। इसलिए प्रियो, आप कभी रोएंगे नहीं। अब से प्रभु कहना चाहता है, आपका सुबहाना आनंद में बदल चुका।